हाय एवरीवन, स्प्रिंग सीजन आ गया है। वेरी ब्यूटीफुल फ्लावर्स अराउंड, बट आपके लिए प्रॉब्लम है। वाई? आपको साथ के साथ एलर्जिक रिएक्शंस हो रहे हैं, आपको प्रॉब्लम्स हो रही हैं, नाक चल रहा है, स्नीजिंग हो रही है या चीखे मार रहे हो आप, या आपको स्किन पे एलर्जीज लाइक रेडनेस या इचिंग या खारिश हो रही है, या आपको पोस्ट नेजल ड्रिप जो कि पीछे नाक के पीछे से ड्रिप होना, वो सब हो रहा है। तो दीज आर, या फिर अगर आप एस्थमेटिक हो, उसके सिम्टम्स जो हैं वो इंक्रीज हो रहे हैं, तो एस्थमा का एग्जर्वेशन हो रहा है। तो ये सारे सिम्टम्स हैं एलर्जी की वजह से। और एलर्जी का मोस्ट कॉमन कॉज पोलन्स भी होता है। तो इस सीजन में बहुत सारे फ्लावर्स हैं बट बहुत सारे पोलन्स भी हैं। तो अगर आपको ये सारे सिम्टम्स आ रहे हैं, मोर और लेस लाइकली है कि आपको एलर्जी है। तो किन चीज़ों से एलर्जी है उसको चेक करना है हमें। बहुत सारे पोलन्स हैं लेकिन एक सीजन वेरिएशन भी होता है। तो अगर आपके सिम्टम्स सीजनल हैं कि इस टाइम पे आ रहे हैं, या फॉर एवर आते हैं, पेरेनियल हैं, तो इन दोनों केसेस में चांसेस है कि आप एलर्जिक हो। लेकिन उसको ढूंढने का एक दो सिंपलेस्ट तरीके हैं। वन इज कॉल्ड स्किन प्रिक टेस्ट। बहुत सिंपल वे होता है, हम सारे टेस्ट स्किन पे छोटे छोटे उस पे करते हैं। इट्स अ वेरी क्विक टेस्ट, वेरी पॉकेट फ्रेंडली, इजी टू डायग्नोज एंड वेरी इजी टू डू। तो बहुत सिंपली 20-30 मिनट्स का एक बेसिक सिंपल टेस्ट है, और कोई पेन नहीं होता, बहुत सस्ता भी है। तो आप वो करा सकते हैं, आपको डायग्नोसिस हो जाएगा कि आपको किस चीज़ से एलर्जी हो रही है। जब तक हमें पता नहीं लगेगा किस चीज़ से एलर्जी हो रही है, हम उसको ठीक भी नहीं कर पाएंगे। तो बहुत सारे बच्चे हैं जिनको एडिनॉइड्स या टॉन्सिल्स, जिनको आप सिंपलर वर्ड में बोलते हो, बड़े हुए हैं, या बड़े जिनको एस्थमा है, उन सबको कोई चांसेस होते हैं एलर्जी की वजह से ही होने के। अगर हम चेक कर लें कि किस चीज़ से एलर्जी है, तो हम उसको ट्रीटमेंट एंड क्योर भी कर सकते हैं। माइल्ड मॉडरेट एस्थमा ठीक भी किया जा सकता है, या एलर्जीज भी ठीक की जा सकती हैं, उसको बोलते हैं इम्यूनोथेरेपी। तो इम्यूनोथेरेपी कैसे करते हैं वो आप अगर जानना चाहते हैं, आप मुझसे बात कर सकते हैं। फील फ्री टू कॉन्टैक्ट मी ऑन द गिवन नंबर्स। आप कमेंट कर सकते हैं। तो जस्ट आस्क मी ऑल द क्वेश्चंस, और यू कैन मीट मी इन द ओपीडी। आई एम एन एलर्जिक एक्सपर्ट। I've done my doing my fellowship from PGI चंडीगढ़। सो आप मुझसे जितने भी क्वेश्चंस हैं एलर्जी के रिलेटेड, आप मुझसे मिल सकते हैं। आपको ध्यान रखना है, आपके अगर सिम्टम्स मैच कर रहे हैं, मोर और लेस आपको एलर्जीज है, लेकिन उसकी कंफर्मेशन बहुत ज़रूरी है। ओवर द काउंटर एक केमिस्ट से आप सिंपल लियोसेट्रिजिन, सेट्रिजिन, मॉन्टेयर ये सब लेके खा के एक सिम्टोमेटिक रिलीफ है, बट ये लॉन्ग टर्म रिलीफ नहीं होता, क्योंकि वो हर जगह वर्क नहीं करता। बट जब तक आप चेक नहीं करोगे आप किस चीज़ से एलर्जिक हो, उसके लिए हमें टेस्ट करना ज़रूरी है, एंड देन ओनली वी कैन हेल्प यू एंड क्योर यू। So just feel free to ask me all the questions. Have a happy, spring season. But if you have symptoms, feel free to contact me. Thank you so much. And also, please feel free to subscribe, share, and like. Thank you for all the Facebook people, Instagram people, YouTube people. Thank you so much.